सोचिए आप YouTube पर वीडियो देख रहे हैं और अचानक से मोबाइल की आवाज़ गायब हो जाती है। वॉल्यूम फुल है फिर भी स्पीकर से कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा। अगर आपके फ़ोन में भी ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। मैं आपको वही सेटिंग बताऊंगा जिससे कई बार बिना रिपेयर कराए मोबाइल साउंड वापस आ जाता है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे अपने मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ पहले की तरीके वापस ला सकते हैं बिना पैसा खर्चा करे। क्योंकि जब मोबाइल की आवाज़ नहीं आती तो आप रिपेयर शॉप पे आते हैं और एक्स्ट्रा पैसा खर्चा करते हैं, लेकिन हम आपको ऐसी सेटिंग आज बताएंगे जिससे अपनी मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ पहले के तरीके वापस ला सकते हैं। वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए, तभी आप समझ सकते हैं कैसे अपनी मोबाइल स्पीकर की आवाज़ को पहले के तरीके वापस ला सकते हैं। अगर आपने वीडियो स्किप कर दिया या आधा देखा तो नहीं समझ पाएंगे अपनी मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ कैसे वापस ला सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकन दबा लें। तो दोस्तों सबसे पहले हम चेक करेंगे कि हमारा मोबाइल साइलेंट पे तो नहीं है, क्योंकि अक्सर क्या होता है हम लोग गलती कर देते हैं, वॉल्यूम लो कर देते हैं, जिसकी वजह से भी आपके मोबाइल की आवाज़ नहीं आती। जैसे कि आप साइड बटन दबाएंगे, प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे ये चीज़ आपकी सेटिंग फुल है तो मोबाइल की आवाज़ आएगी। लेकिन अगर मान लीजिए आपकी ये चीज़ लो हो गई, जैसे दे सकते हैं, और ऊपर कोई आइकन आपको नहीं दिखाई दे रहा कि आपका मोबाइल साइलेंट पे है, मान लीजिए आपका ये बिल्कुल लो हो गया, तब आपका दिखाई देगा कि आपका मोबाइल साइलेंट पे लगा है। लेकिन जब ये आप बिल्कुल लो कर लेंगे तो इससे भी आपके मोबाइल पे आपको नहीं पता होगा कि आपके मोबाइल की आवाज़ क्यों नहीं आ रही, क्योंकि आपके मोबाइल की आवाज़ बिल्कुल लो होगी। तो एक बार ज़रूर चेक कर लें कि आपके मोबाइल के स्पीकर की सारी आवाज़ें फुल हों। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 4 इस तरीके से आ जाएगी। रिंगटोन की, वॉल्यूम की, उसको जो है फुल कर लेंगे आप। ये चारों सेटिंग आपको फुल कर लेनी है। अगर ये सब फुल होने के बाद भी आपके मोबाइल की आवाज़ नहीं आ रही तो हम आते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे। इसके लिए आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर चेक करेंगे कि आपको मोबाइल जो है डू नॉट डिस्टर्ब पे ना लगाओ। अगर डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग आपकी ऑन होगी तो इससे भी आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगी या फिर कॉल रिसीव नहीं होगी। तो इसके लिए आप ज़रूर देख लें कि आपके मोबाइल सेटिंग में डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग ऑन ना हो। जैसे कि आप नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ भी आपको डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग मिल जाएगी। और अगर आपको यहाँ नहीं मिलती है और अगर आपके मोबाइल में ये सेटिंग नहीं मिलती है यहाँ, तो नीचे स्क्रॉल करेंगे और सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देखेंगे नोटिफिकेशन। अगर कोई भी सेटिंग आपको नहीं मिलती तो आप सर्च करके भी ढूंढ सकते हैं। यहाँ पर नोटिफिकेशन पर आप क्लिक करेंगे। नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर दिखेगा डू नॉट डिस्टर्ब। जैसे देखते हैं इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर सिंपली ऊपर देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग, इसको ऑफ कर लेंगे। जैसे कि ऊपर देते डू नॉट डिस्टर्ब म्यूट ऑल कॉल एंड नोटिफिकेशन अदर, यानी कि आपके जो मोबाइल में कॉल वगैरह आएंगे सब पूरी तरीके से ब्लॉक कर देगा। डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग ऑन होने से ना तो आपके मोबाइल में कोई कॉल आएगी और ना कोई आपके मोबाइल में साउंड आएगा। तो एक बार जरूर चेक कर लें कि आपके मोबाइल में डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग ऑन ना हो। इसको ऑफ कर लें। जैसे मैंने बताया इस तरीके से आप ऑफ कर सकते हैं। अगर आपके मोबाइल में ये सेटिंग ऑन होगी तो यहाँ पर सिंपली आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं। क्लिक करेंगे और सिंपली ऑफ कर दीजिए। ये सेटिंग ऑफ करने के बाद आप इंस्टाग्राम पे रील स्क्रॉल कर सकते हैं या यूट्यूब पे वीडियो जाके प्ले कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि आपके मोबाइल की आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। अगर फिर भी नहीं आ रही तो एक बार अपने मोबाइल को ऑफ करके ऑन कीजिए, सेव मोड में ऑन कीजिए और फिर चेक कीजिए कि आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही। अगर तब भी नहीं आ रही तो हम आते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे। इसके लिए आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको देख रहे हैं ये 3 सेटिंग आपको मिलेंगी। ये चेक कर लेना है कि आप मोबाइल साउंड पे लगाओ। और दूसरी चीज़ ये है कि आप मोबाइल में साउंड क्वालिटी इफेक्ट, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देख लेंगे आपकी जो है मोबाइल पे किस पे लगा हुआ है। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं जो चीज़ यहाँ पर है इसे बेसिक पे लगा लें, बेसिक पे लगा लें। और कोई एक्स्ट्रा कोई आपने ऐप इंस्टॉल कर रखा है जिससे साउंड इफेक्ट वगैरह, उसको भी अनइंस्टॉल करके और फिर वीडियो प्ले करके देखें कि आवाज़ आ रही कि नहीं आ रही। अगर फिर भी नहीं आ रही तो एक सेटिंग आप और कर सकते हैं। यहाँ पर सर्च करेंगे, यहाँ पर आप सर्च करेंगे वॉल्यूम लिमिट। सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली दिख जाएगा वॉल्यूम लिमिट। अब यहाँ पर देखें कस्टम वॉल्यूम लिमिट, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेटिंग आपके मोबाइल में अगर ऑन होगी और ये वॉल्यूम आपके मोबाइल में कम होगा तो इससे मोबाइल की आवाज़ नहीं आएगी। तो आपको ये चीज़ जरूर चेक कर लें कि ये वॉल्यूम आपकी फुल हो और दूसरी बात ये कि आपकी ये सेटिंग ऑफ हो, क्योंकि वॉल्यूम लिमिट लगने से क्या होता है, वॉल्यूम की लिमिट लगने से आपके मोबाइल की आवाज़ कम हो सकती है या बिल्कुल गायब हो सकती है। तो ये सेटिंग जरूर चेक कर लीजिए। अगर ये सेटिंग सारी करने के बाद भी आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ वापस नहीं आ रही तो आते हैं नेक्स्ट सेटिंग पे, जो सबसे पावरफुल है। अगर आपने ये सेटिंग की तो 100% आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ वापस आ जाएगी अगर कोई सेटिंग का एरर होगा। सिंपली इसके लिए सेटिंग नीचे स्क्रॉल करेंगे और सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। अब आपको यहाँ दिखेगा जनरल मैनेजमेंट, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा रिसेट सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको देख सकते हैं सेटिंग सारी खुल जाएंगी। लेकिन अगर आपको ये सेटिंग यहाँ नहीं मिलती हैं तो आप बाहर आएंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे।
रीसेट सेटिंग। रीसेट सेटिंग आप सर्च करेंगे, सिंपली ऊपर देख सकते हैं यहाँ पास आ गया रीसेट सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखते हैं 4 सेटिंग आपको खुल जाएंगी। रीसेट ऑल सेटिंग, रीसेट मोबाइल नेटवर्क सेटिंग और रीसेट वाईफाई एंड ब्लूटूथ सेटिंग और रीसेट यहाँ देख सकते हैं फैक्ट्री डाटा रीसेट भी है। लेकिन अगर आपके मोबाइल में नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है तो आप रीसेट मोबाइल नेटवर्क सेटिंग भी कर सकते हैं। लेकिन हमें मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ पहले की तरीके वापस लाना है। सेटिंग एरर की वजह से कभी कभी हमारे मोबाइल की आवाज़ चली जाती है, लेकिन जब सेटिंग रीसेट आप करते हैं तो आपके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ पहले की तरीके वापस आ जाती है। क्योंकि मेरे मोबाइल में कभी कभी ये एरर हो जाता है कि अपने आप ही मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ चली जाती है, या फिर हम हैंड फ्री यूज़ करते हैं और उससे ऊपर शो करने लगती है, इससे भी हमारे मोबाइल की आवाज़ चली जाती है। लेकिन आप ये सेटिंग कर सकते हैं रीसेट ऑल सेटिंग, इससे मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ आ जाएगी। रीसेट सेटिंग करने के लिए सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे रीसेट सेटिंग पे, और यहाँ पर देख सकते हैं रीसेट सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे। लेकिन ये बात याद रखें, आप रीसेट सेटिंग करने से पहले कि आपके मोबाइल की जो वाईफाई आपने कनेक्ट किया है या फिर जो लैंग्वेज सेटिंग आपने की है वो जो है चीज़ें चली जाएंगी, यानी कि आपकी सेटिंग पूरी तरीके से रीसेट हो जाए, लेकिन आपके मोबाइल की डाटा डिलीट नहीं होगा। जैसे फोटो वीडियो वगैरह या कॉन्टेंट वगैरह है वो आपके डिलीट नहीं होंगे, सिर्फ आपकी सेटिंग रीसेट होगी। अब यहाँ पर देख सकते हैं रीसेट सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सिंपली अपना पैटर्न लॉक या पिन लॉक जो आपने डाला है वो डालेंगे। डालने के बाद यहाँ देख सकते हैं रीसेट सेटिंग। रीसेट सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ देर वेट करना है। आपको पावर बटन या वॉल्यूम अप डाउन बटन नहीं दबाना है, सिंपली कुछ मिनट तक आपको वेट करना है। आपका मोबाइल ऑफ होकर ऑन होगा और फिर एक बार वीडियो प्ले करके देखें कि मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही। अगर मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ आपकी आ गई है तो कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके मोबाइल में कौन सी सेटिंग काम की। लेकिन ये सेटिंग आपको आखिर में करनी है जब आपके मोबाइल में सारी सेटिंग फेल हो जाए। और लास्ट में सेटिंग एक सेटिंग और भी कर सकते हैं आप, यहीं पास आपको मिलेगी फैक्ट्री डाटा रीसेट। लेकिन ये सेटिंग आपको तब करनी होगी जब आप अपने मोबाइल का डाटा सारा सेव कर लें, क्योंकि ये सेटिंग करने से आपके मोबाइल का सारा डाटा डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों आप अपने मोबाइल की रीसेट सेटिंग करके मोबाइल की स्पीकर की आवाज़ पहले की तरीके वापस ला सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।